ये देखिए दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। ये देखो, हम क्या करते हैं, ये जो चीज़ें हैं इसमें क्या आगे गले का दर्द, छाती में कफ, हम इसको दवाई लेते डॉक्टर साहब से। दवाई नहीं लेके आनी है, ज़्यादा दिक्कत हो दवाई लेके आनी है। जब तक नॉर्मल बात है, अगर मान लें हम खास दवाई लिया है, वो क्या है कि गिट बन जाएगी, गिट छाती में, छाती में गिट बन गई तो उससे क्या है, बीमारी बन जाएगी, पथरी बन जाएगी और दूसरी बीमारियाँ बन जाएंगी। प्राणायाम करो, प्राणायाम करने से सारी ही ये नज़ला वगैरह दूर हो जाएगा। लेकिन पानी ज़्यादा पियो, ठंडे पानी से बचो। नज़ला पूरा नहीं निकलेगा जब तक दवाई नुकसान करेगी। नॉर्मल पानी ज़्यादा पियो, जितना भी नाक के थ्रू निकलेगा ना, और उतना ही आराम मिलेगा।